नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। आज हम बात करेंगे, अगर आपकी गर्दन में दर्द रहता है और इधर उधर गर्दन को मोड़ते हुए कड़कड़ की आवाज़ आती है, तो आप किन घरेलू उपायों के द्वारा उन्हें ठीक कर सकते हैं। गर्दन और कमर दर्द होना आजकल एक आम समस्या बन गई है। कुछ लोगों को सर्वाइकल की वजह से गर्दन में दर्द, चक्कर आना और हाथ में सुन्नपन जैसी परेशानी आती है। गर्दन दर्द की समस्या अक्सर कुछ दिनों में ठीक हो जाती है, परंतु अगर ये सर्वाइकल की वजह से दर्द है तो इसके इलाज में अधिक समय भी लग सकता है, और अगर समय रहते इसका उपचार ना किया जाए तो आपको बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। ऐसा होने पर किसी प्रकार की दवा के सेवन से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। गर्दन के दर्द की समस्या होने के कारणों में नसों में खिंचाव होना और सर्वाइकल में मनकों का हिलना या नसों का दब जाना ये प्रमुख लक्षण हैं। आइए जानते हैं कुछ घरेलू उपायों को जिनसे आप इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। सरसों के तेल में लौंग का तेल मिला लें और फिर इसे अच्छे से मालिश करें। ऐसा करने से नेक पेन में आराम मिलता है। गर्दन के दर्द में व्यायाम करने से भी राहत मिलती है। गर्दन की व्यायाम करने के लिए किसी डॉक्टर की सलाह लें। सर्वाइकल की समस्या होने पर आप किसी फिजियोथेरेपिस्ट से मिलकर फिजियोथेरेपी के बारे में जानकारी लें। गर्दन दर्द के इलाज में जैतून के तेल का बहुत अच्छा उपाय है। जैतून के तेल को हल्का गर्म करके मसाज करें। मसाज के बाद गर्म पानी में एक तौलिए को भिगोकर लगभग 10 मिनट तक इसे गर्दन पर रखें। दर्द की परेशानी अधिक होने पर आप इस घरेलू नुस्खे को 2 से 3 बार दिन में एक दिन में कर सकते हैं। गर्दन में दर्द की समस्या होने पर आप चाय के 1 कप में अदरक का 1 चम्मच पेस्ट डालकर सेवन करें। इस उपाय से भी गर्दन दर्द में राहत मिलती है। अजवाइन का प्रयोग भी गर्दन के दर्द में बहुत कारगर साबित हुआ है। अजवाइन लेकर इससे एक पोटली बना लें। इसके बाद इसे तवे पर गर्म करके गर्दन पर सेक करें। यह उपाय गर्दन दर्द में बहुत ही फायदेमंद है। सरसों के तेल में सौंठ का चूर्ण मिलाएं, फिर इस तेल से गर्दन की मालिश करें। सौंठ और असंध के चूर्ण को दूध में एक साथ 1-1 चम्मच दिन में 2 बार सुबह और शाम प्रयोग करें। इसे पीने से भी आराम मिलेगा। पानी में मेथी के दानों को अच्छे से पीसकर इसका लेप बनाएं और प्रतिदिन गर्दन पर 2 से 3 बार प्रयोग करने से गर्दन दर्द में बहुत लाभ मिलता है। अगर आपकी गर्दन में दर्द किसी चोट के कारण हो रहा है तो बर्फ से चोट वाली जगह पर अच्छे से सेक करें और फिर इसके बाद फिर किसी गर्म कपड़े को गर्दन पर उसी जगह रखें। ऐसा आप दिन में 20 से 25 मिनट तक 2 से 3 बार कर सकते हैं। गर्दन के घरेलू उपायों में लहसुन का प्रयोग रामबाण इलाज है। 1 कप में सरसों का तेल गर्म करके उसमें लहसुन के 4 से 5 कलियां डालें और लहसुन के लाल होने का इंतजार करें। फिर इसे ठंडा होने दें और इस तेल से मालिश करें। इससे भी आपकी गर्दन दर्द में आराम मिल जाएगा। अगर आपको सर्वाइकल का दर्द है तो उसके लिए आप प्रतिदिन व्यायाम करें। पिल्लों का सोते समय प्रयोग ना करें। भारी सामान को थोड़ा सावधानीपूर्वक उठाएं। किसी एक पोजीशन में बहुत देर तक बैठने से भी बचें। किसी भी समस्या को दूर करने का तरीका यह है कि आप अपनी दिनचर्या को ऐसा ना बनाएं कि आप अपने शरीर का ख्याल न रख सकें। तो दोस्तों, ये थे कुछ घरेलू उपाय जिनकी सहायता से आप गर्दन के दर्द से छुटकारा पा सकते हैं। आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्थ्यवर्धक जानकारियाँ लेकर आते रहेंगे। इसके लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को जरूर दबा देना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।